जिहड़ा लंगाड़ नूं मुड़ तो तनखाइया करार दिता गया ते मुड़ तो जिहड़ा पंथ च शामिल करन दा राह पद्धरा कीता गया, ये पंथ दीआं ही रौ रीतां दे जिहड़ा हैगा खिलाफ है, ये चर्चा चल रही है कि उहनूं पंथ चों छेक दिता गया। छेकिआ क्यों कीता गया है? वह कोई आम सिख नहीं, वह श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का भी अहुदेदार सी, श्रोमणी अकाली दल बादल का भी अहुदेदार सी, ते उन्हें सिर्फ अपने बद अखलाकी का प्रगटावा करके अपने जिहड़ा चरित्र का हरण नहीं किया, उन्हें श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी सिखा की संस्था का ते बादल अकाली दल का भी किरदार कुछ ही की सी। जदों उन्हें पंथ चों छेक दिता गया है तो उन्हें वह भी प्रवान नहीं किया, उन्हें अपने आप नूं दस्या सी, इस तरह दिखावा किया कि मैं कोई गुनाह नहीं किया, मेरे ते सियासी साजिश तहत दोष लाया गया, तो उन्हें सियासी साजिश दसदा ही। दूजे पासे जिहड़ा हुक्मनामा होया सी अकाल तख्त साहिब तों जदों 5/10/2017 नूं उहदे विच जो जो कहा गया सी उन्हें उन्हों मनिया नहीं, उन्हें इतों तक बयानबाजी की ही कि मैनू पंथ चों छेकिया गया, मैनू अंदर बंद नहीं कर दिता गया, मेरे बूहे नूं ताला नहीं ला दिता गया, मैं विचर सकना। वो सियासी तौर पर भी विचरिया, वो धार्मिक तौर पर भी विचरिया, पर जिहड़े इन्हें अपने समर्थकों की वड्डी लामबंदी करके कई इन्हें फंक्शन किए तो दिखावा ये करन दा यतन किया कि मैं दुध धोता वा, मैं कोई गलती नहीं की, सियासी साजिश तहत मैनू फसाया गया वा, तो जिहड़ा अकाल तख्त साहिब तों मैनू पंथ चों छेकिया गया वह भी फैसला गलत आ। बादल सरकार की जिहड़ी पहली बादल सरकार ही 1997 दे वेले शायद उदों इन्हें रामायण के पाठ धारीवाल कराए सी, वह भी एक उहदे विच भी इहदी जिहड़ी आ धार्मिक अवग्या सी ते उहदा उहदी भी शिकायत उत्थे कीती गई आ, उहनां किसी शिकायतां नूं ध्यान विच नहीं रखिया गया। फिर सब तों जिहड़ी वड्डी कताई होई आ हुण कीती गई आ उहनूं पंथ विच शामिल करन दी, उहनूं तनखाइया करार देण दी, उह इह कीती गई आ कि कोई भी वज्र करैत करदा उहदे वास्ते अमृत छकणा जरूरी हुंदा, जिहड़ा इह आदेश कीता उहनूं किते वी नहीं कहा गया कि तूं 19 तरीक नूं इत्थे आण के अमृत छक, उह बिना अमृत छके ही उहनूं जिहड़ा वा तनखाह ला दित्ती गई। ਕਿਵੇਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵਜਰ ਕਰੈਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮੂੰਹ ਨਾ ਲਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜਾ ਸੀ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਇਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਫਤਿਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਈ, ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਉਹ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਤਨਖਾਹ ਲਾਏਗੀ ਇਮਲੀ ਦੇ ਰੁੱਖ ਨਾਲ ਬੰਨ ਕੇ ਕੋਰੜੇ ਮਾਰਨ ਦੀ, ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਦੇ ਲੀਡਰ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਲਗਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 2017 ਦੇ 10ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੇਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਬਦਨਾਮੀ ਖੱਟ ਚੁੱਕੇ ਲੀਡਰ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਲੰਗਾਹ ਨੂੰ ਇਨ੍ਹਾਂ ਦਿਨੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੁੜ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਤਨਖਾਹੀਆ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਨਰਾਇਣ ਸਿੰਘ ਚੌੜਾ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਸਲੇ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਛੇਕੇ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਬਦਨਾਮ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੰਥ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਤਨਖਾਹ ਜਾਂ ਕਰਾਰ ਦੇਣਾ, ਇਸ ਪੂਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੌਰੀਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਰਚਾ ਬਹੁਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਾਹ ਨੂੰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੁੜ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਥ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਹ ਪੱਧਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਹੀ ਰੌਰੀਤਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਖਿਲਾਫ਼ ਹੈ, ਇਹ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੁੱਚਾ ਲੰਗਾਹ ਨੂੰ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਸ਼ਲੀਲ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਪੋਤਿਆਂ ਦੋਹਤਿਆਂ ਵਾਲੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਰਤੂਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣੀ, ਉਦੋਂ 2017 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਛੇਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦੇਣਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਨ 'ਤੇ ਵੀ ਚਰਚਾ, ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਸਜ਼ਾ ਹੈ, ਢਾਡੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦੇਣੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਵੇਖੋ, ਜੇ ਸਮੁੱਚੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਇਸ ਆਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਜੀ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਯਾਦਾ, ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਯਾਦਾ, ਖਾਲਸਾਈ ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਅਤੇ ਪੰਥਕ ਰਵਾਇਤਾਂ ਤੋਂ ਵਿਹੂਣਾ ਫੈਸਲਾ ਵਾ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਪਸ਼ਟ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿਆਸੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੇਠ ਲਿਆ ਗਿਆ ਫੈਸਲਾ ਵਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਖੇ ਮਿਥ ਕੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਸੁੱਚਾ ਹੈ ਲੰਗਾਹ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਥ ਵਿੱਚੋਂ ਛੇਕਿਆ ਗਿਆ ਸੀ,
ਉਹਨੂੰ ਮੁੜ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤੀਏ ਨੂੰ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਹੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਕਿ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤ ਕਰਦਾ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਤਨਖਾਹੀਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ। ਤਨਖਾਹੀਏ ਵੀ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਤਨਖਾਹੀਆ ਵਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਹੋ ਗਈ ਆ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਤਨਖਾਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਪਣੇ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਲਵਾ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਦੱਸੇਗਾ ਅਤੇ ਭੁੱਲਣਾ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਦੀ ਯਾਚਨਾ ਕਰੇਗਾ। ਸੰਗਤ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਚੁਣੇਗੀ, ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਯੋਗ ਬਣਦੀ ਤਨਖਾਹ ਵਾ ਉਹ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਦੋਸ਼ ਮੁਕਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰ। ਦੂਜਾ ਤਨਖਾਹੀਆ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਪੰਥ ਤਲਬ ਕਰਦਾ, ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਦੀ ਮਾਣ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਅਨੁਸਾਰ, ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਅਨੁਸਾਰ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕਣ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੀ ਆਪਾਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਰੋਹ ਰੀਤਾਂ ਦਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਚਰਦੇ ਹੋ, ਛੇਕੇ ਜਾਣ 'ਚ ਅਤੇ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾਣ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਆ? ਦੇਖੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਤਨਖਾਹੀਆ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਤਾ ਕਿ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਹੋ ਗਈ ਕੁਦਰਤੀ ਕਿਤੇ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ, ਹਾਂ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਭੁੱਲ ਹੋ ਗਈ ਜੀ, ਇੱਕ ਉਹ ਤਨਖਾਹੀਆ ਜੀ। ਇੱਕ ਤਨਖਾਹੀਆ ਉਹ ਵਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਉਹਦੀ ਅਵੱਗਿਆ ਕਾਰਨ ਜੀ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਆਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਵੰਤ USA ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਸਰੂਪ ਵਾਲੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਮਤਲਬ ਤਲਬ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਹਾਂ ਉਹ ਤਲਬ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਇਆ, ਜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਜੀ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਵਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਲਬ ਕਰਨ ਦੀ, ਉਹ ਇਹ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਅਵੱਗਿਆ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਆਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਤਨਖਾਹੀਆ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਵੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੰਥ ਨੂੰ ਆਦੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਮੂੰਹ ਨਾ ਲਾਏ, ਕਿਸੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬੋਲਣ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਚਾਰੇ ਖੇਤਰ ਨੇ, ਧਾਰਮਿਕ, ਰਾਜਨੀਤਿਕ, ਸਮਾਜਿਕ ਅਤੇ ਆਰਥਿਕ ਖੇਤਰ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ 19 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੂੰ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੇਸ਼ ਹੋ, ਜੇ ਉਹ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਭੁੱਲਣਾ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਪਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਪਰ ਸੁੱਚਾ ਹੈ ਲੰਗਾਹ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਕਿਹੜੀ ਅਪਣਾਈ ਗਈ ਆ? ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤੀਏ ਵਾਸਤੇ ਆ। ਬੱਜਰ ਕਰੈਤ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦਾ, ਚਾਰ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰ ਇਸਤਰੀ ਗਾਮਨ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤੀਆ ਸੀ, ਸੁੱਚਾ ਹੈ ਲੰਗਾਹ। ਹੁਣ ਚੌਂ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ, ਪਹਿਲੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ, ਕੁੱਠਾ ਖਾਣਾ, ਪਰਤਨ ਗਾਂਵੀ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਾਰ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤਾਂ ਨੇ ਜੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬੱਜਰ ਕਰੈਤ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦਰਜ ਆ ਕਿ ਉਹ ਸੰਗ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ, ਫਿਰ ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਵੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਜੋ ਇਹ ਗਲਤੀ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਇਹ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵਨ ਸੁਧਾਰ ਸਕਦਾ, ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਿਚਰ ਸਕਦਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਉਹ ਭੁੱਲਣਾ ਬਖਸ਼ਾ ਦਿੰਦੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਫਿਰ ਆਈ। ਇਹ ਆ ਸਿਧਾਂਤ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਛੇਕਿਆ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਉਹ ਕੋਈ ਆਮ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਵੀ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਸੀ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਦਾ ਵੀ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਬਦ ਅਖਲਾਕੀ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰਕੇ
अपने जिहड़ा चरित्र दा हरण नहीं कीता, उन्हें श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी सिखां दी संस्था दा ते बादल अकाली दल दा वी दी वी करदार कुछ कीती सी ते पूरे सिख जगत ने ही ते जिहड़े इनसानियत रखदे जिहड़े लोग ने जिन्हां च इनसानियत आ उन्होंने इहनू बहुत बुरा समझिया सी। इन्हां गल्लां नू वेख के उहनू पंथ चों छेक दित्ता गया सी। जदों उहनू पंथ चों छेक दित्ता गया सी ते उहने उह वी प्रवान नहीं कीता, उन्हें अपने आप नू दस्या सी, ये इस तरह दिखावा कीता कि मैं कोई गुनाह नहीं कीता, मेरे ते सियासी साजिश तहत दोष लाया गया ते उहनू सियासी साजिश दसदा ही। दूजे पासे जिहड़ा हुक्मनामा होया सी अकाल तख्त साहिब तों जदों 5/10/2017 नू उहदे विच जो जो क्या गया सी उन्हें उन्हों मनिया नहीं, उन्हें इतों तक बयानबाजी की ही कि मैनू पंथ चों छेकिया गया, मैनू अंदर बंद नहीं कर दिता गया, मेरे बूहे नू ताला नहीं ला दिता गया, मैं विचर सकना। वो सियासी तौर पर भी विचरिया, वो धार्मिक तौर पर भी विचरिया। सब तो वड्डी गलती उन्हें की एक तो क्योंकि जिन्हों पंथ चों छेकिया जाता उहदे नाल हुक्म हुंदा कि कोई रोटी बेटी की सांझ ना रखे, किसी किस्म का कोई नाता रिश्ता ना रखे, पर जिहड़े इन्हें अपने समर्थकों की वड्डी लामबंदी करके कई इन्हें फंक्शन किए तो दिखावा ये करन दा यतन किया कि मैं दुध धोता वा, मैं कोई गलती नहीं की, सियासी साज तहत मैनों फसाया गया वा, तो जिहड़ा अकाल तख्त साहिब तो मैनू पंथ चों छेकिया गया वह भी फैसला गलत आ। उन्हें इस तरह जिहड़ा अपना वर्ताओ जारी रखिया है। हुण जिहड़े वो इहदे नाल रिश्ता नाता रखते रहे, मेलजोल करते रहे, वो सारे तनखाइए ने। एक गल तो ये वो हजारां की गिनती च ने वो तनखाइए। अगे इन्हें की किया कि सिख रहत मर्यादा दे विच जो लिखिया कि बजर करहत किया जिहड़ा वा वो पंजां प्यारियां दे पेश होके अपनी भुल बखशा के ते दुबारा अमृत छक सकदा, इन्हें वो भी एक ड्रामा खेडिया, एक नाटक खेडिया। पहला गुरदासपुर के गुरद्वारे दे विच अमृत प्रचार का सम्मेलन किया गया, वो आप भी शामिल होया ते उत्थे इन्हें अमृत छकन का दिखावा किया। हालांकि इन्हां मामला श्री अकाल तख्त साहिब ते सीगा, अकाल तख्त साहिब ते हो सकता ही, पंज प्यारे वो नहीं कर सकते क्योंकि बजर करैत तू इहदा जिहड़ा गुनाह सी वो वड्डा सी, इसे पदवी ते सीगा श्रोमणी कमेटी दा प्रचारक मैंबर। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। फिर की होया कि जदों ये किया इन्हें इत्थों तक कि उत्थे जिहड़े CCTV कैमरे ही ना वह भी उतों जी ओदी जी फुटेज सी उन्हों भी उतों खत्म कर दिता गया, भाई कोई सबूत ना रहे। फिर भी अकाल तख्त साहब के उत्ते जेडे वोदे विच मुख दोषी सी उन्होंने तलब, ये तो छेकिया ही, मुख दोषी तो यही जिन्होंने अमृत प्रचार किया, पांच प्यारे जेडे उन्होंने भी तलब किया गया। जेड़ा श्रोमणी कमेटी का मैंबर से एक बटाले तो गोरा गोरा जदात खालसी उन्होंने भी, इस तरह होर भी बहुत सारे बंद हैगा नाम मैं भुल गया, श्रोमणी कमेटी का एग्जैक्टिव मैंबर से उन्होंने भी, तो सारे जोड़े बंद जी डैथ हो चुकी है हूँ, तो इस तरह कई बंद जी तनखा लाई गई। जदों तनखा क्यों लाई गई, क्योंकि वो जड़ा अमृत संचार का नाटक खेडिया ही वो पंथक रवायतों के खालसाई सिद्धांतों के ते सिख रहत मर्यादा के उल्ट किया गया है, उन्होंने तनखा ला दी गई। पर जदों इनू ये जब पेश होया ये लंबे समय तो एक दिखावा करता रहा कि मैं नंगे पैरी जाना वा ते मेरी सुनती नहीं, मैं मीडिया कहता से कहना कि 2017 की मेरी वो गलती है ज मेरे असल तो कहते सियासी की सी वीडियो अश्लील वायरल से किसी पर औरत के नाल जो है क्या मामला सगा जोड़ा कि एक अमृतधारी सिख वास्ते गुरु पातशाह का हुक्म आ, ये कहता मैं तो नंगे पैरी आना है तो मैनू तख्त साहब माफ़ कर दे, बड़िया सिफारशा वेखो जी मैं नंगे पैरी कई बार फोटो सोशल मीडिया से पाँदे रहे। वेखो नंगे पैरी है कितों हों चलता है, जितों सारी संगत जी चरण धो के चरण गंगा तो चरण धो के अगे वेश होंगी है जाती है दरबार साहब, पिछों एक कार से आता ही वो नंगे पैरी जी वो भी एक दिखावा सी। फिर ये विरुद्ध बहुत सारिया ये गुनाहों दियाँ शिकायत लिखती तौर के उत्ते लंबे समय तो अकाल तख्त साहब से पुजदियाँ रही। बहुत पहलों की गल आ जदों ये मंत्री हुंदा ही श्रोमणी कमेटी का भी मैंबर हुंदा ही उदों इन्हें बादल सरकार की जिहड़ी पहली बादल सरकार ही 1997 के वेले शायद उदों इन्हें रामायण के पाठ धारीवाल कराए सी, वो भी एक ए भी यी आ धार्मिक अवग्या सी ते भी शिकायत उत्थे की गई आ।
उन्हां किसे शिकायतों नूं ध्यान विच नहीं रख्या गया। तेर सब तो जिहड़ी वड्डी कताई हुई आ हुण कीती गई आ उहनूं पंथ विच शामिल करन दी, उहनूं तनखाही करार देण दी, उह इह कीती गई आ कि कोई भी वज्र करैत करदा उहदे वास्ते अमृत छकणा जरूरी हुंदा। जिहड़ा इह आदेश कीता उहनूं किते वी नहीं कहा गया कि तूं 19 तरीक नूं इत्थे आण के अमृत छक, उह बिना अमृत छके ही उहनूं जिहड़ा वा तनखाह ला दित्ती गई। जिहड़ा वज्र करैत गिया वी आ उह जदों जांदा उहनूं पहिलां उहदी गल पुछी जाती है भी तू किया की आ, वह नमाणे सिख वगू भुलड़ सिख वगू वह दसदा, दसन तो बाद फिर पंज प्यारे वे बारे फैसला करते, फिर उन्होंने अमृत छकाउंदे, अमृत छकाउण तो बाद उन्होंने फिर तनखा लाउंदे आ कि इन्नी तनखा भुगत, फिर आण के तू इत्थे अरदास करा, यह प्रक्रिया भी छड़ दित्ती गई। इस करके जिहड़ा यह फैसला वा ज्ञानी हरप्रीत सिंह दा, यह सियासत तो प्रेरित सियासी प्रभाव हेठ सुच्चा सिंह लंगाह दा सियासी खेत्र विच विचरन दा राह खोलण वास्ते कीता गया वा, ना कि उहनूं एक पंथ विचों छेके होए व्यक्ति दे नाल जिस तरह इतिहास दे विच जिहड़ी इहदा उलेख आ किवें महाराजा रणजीत सिंह ने वज्र करैत कीती सी ते उहनूं की कीता गया सी, पहलां उहनूं तनखाहिया करार दिता गया। तनखाहिया करार देण तों बाद जदों किसी सिख ने उन्होंने मूँह ना लाया, क्योंकि वह महाराजा ही, वह दरबार साहब भी आया, किसी ने उन्हों उत्थे फतेह भी नहीं बुलाई। जदों उन्हों अपनी गलती का एहसास होया फिर अकाल तख्त साहब के उत्ते पेश होया, जदों पेश होया तो उत्थे फिर उन्हों केड़ी तनखाह लाई गई इमली के रुख नाल बन के कोरड़े मारन की। उस तो बाद फिर सरजीत सिंह बरनाले बूटा सिंह जिन्हां ने अवज्ञा की ही अपराधी हैं जिहड़े, उन्होंने भी जदों पहला आक ही रहे, जदों वह पेश होए तो उन्होंने भी तनखाह जी लाई गई, उन्होंने उन्होंने बरनाले थम नाल बन्या भी गया ही। ते उस तो बाद उन्होंने गल में एक तख्ती उहदे उत्ते गुरबाणी का शब्द लिख के शायद हम पापी तुम बख्शनहार वह लिख के तो लम्मा समा महीना दो महीने उन्होंने गल में लटकती रही ही। तो एहसास इनू तो किया कुछ नहीं, इनू तो इतों तक वेखो एक तनखाही आवाज है, तनखाह की प्रक्रिया विचों जे मान लो भी उन्होंने सही तरीके तनखाह लगी आ, फिर भी वह अजे तनखाह की प्रक्रिया में आ, तो जोड़ा वो अजे भी रिश्ता नाता रखता वह तनखाही हों, तो वह एक किड्डा नवेकला फैसला कर दिता गया। तू एक दिन आके जेडे अकाल तख्त साहब के उत्ते ढाडी ने भावें जिन्हें मर्जी जथे हो, चार हो, पाँच हो, दो हो, तीन हो, उन्हां सारिया जथियां नूं 5500 रुपया भेटा देनी आ, ते घरों प्रशादा तैयार करके लियाउणा, उन्हां नूं छकाउणा, ते उन्हां दे बर्तन आप साफ करना। ये भी फैसला जिहड़ा क्योंकि वह जे तनखाह की प्रक्रिया विचों लंघ रहा उहदे कोलों कोई उहदे नाल रोटी बेटी की सांझ अजे नहीं रख सकता, जिन्ना चिर वह तनखाह पूरी करके अरदास नहीं कर लैंदा, पंथ शामिल नहीं हो जाता, वह भी तनखाहीए बन गए, वह उन्हां नूं भी तनखाहीए बनाता ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने। पता नहीं ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਪੂਰਨ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਜਾਣਦਾ, ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ, ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੇਠ ਉਹਦਾ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਨ ਦਾ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਿਹਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅਗਲੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਅਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮੇਲਤਾ ਵਾ, ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਧਾਂਤ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਆਤਮਾ ਅਤੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧਰਮ ਅਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੂੰ ਵਿਚਰ ਸਿਆਸੀ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ, ਤੂੰ ਵਿਚਰ ਅਤੇ 5 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾ ਦਾ, ਕਿਸੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦਾ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਤੂੰ ਮੈਂਬਰ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਸਿਆਸੀ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦਿਆਂ ਵੇਖੇਗਾ ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸ਼ਲੀਲ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੀ ਆ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਹੀ ਉਹਦਾ ਧਿਆਨ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਵੱਧ ਖਲਾਕ ਬੰਦਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਗਿਆ। ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਜੇ ਉਹ ਇਹ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਚਾਹੇ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਨਿਮਾਣੇ ਸਿੱਖ ਵਜੋਂ ਆਪਣੀ ਭੁੱਲ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਰਨ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਅਗਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਪੰਥ ਵਿੱਚੋਂ ਛੇਕਿਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ ਜਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਆ ਜੱਸਾ ਹੈ ਰਾਮਗੜੀਏ ਦੀ ਵੀ ਮਿਸਾਲ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਪੰਥ 'ਚੋਂ ਛੇਕਿਆ ਸੀ,
फिर उन्हें बहुत वड्डी कुरबानी की पंथ वास्ते, फिर उन्होंने पंथ दे विच उन्हें तीर दे नाल चिट्ठी बन के भेजी ही। जदों एक जंग खालसा पंथ लड़ रहा सी ते उन्हें भेजी जे मैनूं पंथ बख्श के दे ते मैं आ जिहड़ी सेवा निभा सकना। शायद जो मैं भुलदा ना वहाँ तो वह जस्सा सिंह रामगढ़िए दे बारे ही उन्होंने पंथ शामिल किया। इन्हें कि सेवा की कुरबानी की, ये आकी भी बनया रहा, ये अपनी उस बज्जर गलती दे उत्ते बज्जर गनाह ते बज्जर करह दे उत्ते पर्दापोशी भी करता रहा और उन्हें सियासी साजिश करार दिता रहा और झूठ बोल के कानून के कटहरे विचों बचिया। वड्डा लालच दे के वड्डा पैसा, वो सारिया गल्लां सामने ने, ये नहीं कि किसी को भुलिया छुपिया ने। बिल्कुल अपना जिहड़ा नारायण सिंह जी जदों इनू शेक दिता गया 2017 क्योंकि उदो अकाली दल की जी है सरकार पंजाब दे विच अजे नवीं नवीं गई सी, उदो बड़े पर वजदे सी अकाली लीडर के लगातार इन्हें वड्डे शक्ति प्रदर्शन किए अपने इलाके दे विच। मेरे को एक वीडियो भी सी उन चे जिहड़े हमायती सी वह कहिंदे सी भी संगत वड्डी हुंदी है, संगत अकाल असी कहिंदा अकाल तख्त साहिब नूं बेनती नहीं हुक्म करदे, मैं वीडियो विच लवा देंगे इस चैनल नूं, कह के कहिंदा सी अकाल तख्त साहिब नूं हुक्म करदे भी इहनूं विच वापस शामिल किया जाए। ये तो शक्ति प्रदर्शन करता रहे, फिर श्री अकाल तख्त साहब की जी माण मर्यादा है वो इन्हां अकाली लीडर वास्ते कि वड्डी है। देखो आम लोग तो डरते हैं, ये अकाल तख्त साहब की माण मर्यादा नूं ये मानते ही नहीं, पता होने के बावजूद भी उस तो आकी ने, ते ए अकाल तख्त साहब नूं अकाल तख्त साहब की जी पंच प्रधानी पंचायत आदे सिद्धांत ओदी रवायत नूं अपनी मनमर्जी नाल वरतदे ने। मैं पहलां इत्थे दस दिया संगत कौन होंदी, जे उह कहिंदे ने कि संगत वड्डी आ, हाँ जी संगत उह आ जिहड़ी गुरु पंथ नूं समर्पित होवे, उह संगत नहीं जिहड़ी एक बज्जर करैतीए नाल पंथ विच्चों अकाल तख्त साहिब दे हुक्मनामे अनुसार छेके बंदे दे नाल जिहड़ा रिश्ता नाता रखदी आ, उह संगत नहीं, उह ते तनखाईए आ जी, ते उह तनखाईए उह किवें वड्डे सी, ये गल इत जी स्पष्ट मैं करनी चाहना। हूँ जोड़ा ये फैसला होया, ये फैसला उस तर्ज पर ही होया सियासी दबा के कारण, जिस तरह डेरा सरसे जी माफ़ी दी गई ही, तो इनू भी पंथ में शामिल करने का राह खोलिया गया वा। तो जे पंथ ने वह प्रवान नहीं किया तो पंथ में यह भी प्रवान नहीं करना चाहिए, पूरे सिख जगत न अकाल तख्त साहब की माण मर्यादा पंच प्रधानी पंचायत के सिद्धांत सिख रहत मर्यादा पंथक रवायतों के खालसाई सिद्धांतों बारे जागरूक होना चाहिए। तो इस फैसले ज्ञानी हरप्रीत सिंह फैसले को अकाल तख्त साहब का आदेश संदेश या हुक्मनामा नहीं मनना चाहिए, तो ये उस तरह ही जिवें उन्होंने डेरा सरसे वाला नहीं मनिया जी। बिल्कुल, तो इस भाई नारायण सिंह चौड़ा दरअसल पिछले कुछ दिन पहला श्री अकाल तख्त साहब के उत्ते कार्यकारी जथेदार हरप्रीत सिंह ते होर चार सिंघां दी जिहड़ी मीटिंग होई, पांच सिंह साहिबानां दी मीटिंग च कुछ अहम फैसले लए गए, जिन्हां दे विच पिछले सालां दौरान चाइना दे विचों श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे सरूप छपवा के होर विदेशां दे विच वेचे वंडे जाण दा जिहड़ा मामला सीगा उह विचारिया गया, जिहदे थमिंदर सिंह आनंद नूं तनखाईआ करार दिता गया। बहुत वड्डा गुनाह सी उहदा, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बहुत वड्डी गलती सी, तनखाईआ करार दिता गया। हालांकि इन ते बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं कि तनखाईआ करार देना काफ़ी है, और अगली गल उस सरूपां नूं चाइना चों छपे हुए सरूपां नूं यूएसए ते होर मुल्कां दे विच पहुँचाउण दे जिहड़ा इल्जामां दे विच डॉक्टर राजवंत सिंह यूएसए एक होर जिहड़ा सिख आ रब उन्हों का मा नाम तखलस लगता मलिक, उन्होंने तनखाह लाएगी, जिहड़ी तनखाह सी लुधियाने के वासी सिख चिंतक डॉक्टर सतिंदर सिंह उन्हें लिखा भी सोशल मीडिया से भी ये तनखाह जिहड़ी है एक बहुत ही जिहड़ा हैगा मतलब उन्हों की गुनाह के सामने बहुत छोटी तनखाह हैगी है, वड्डी उन्होंने सख्त तनखाह लानी चाहिए है, क्योंकि जे समाज के कोई बेअदबी करता आदमी फड़िया जाता घट्टो घट 295 ए लगती है, जिदी 3 महीने बाद जमानत होंगी है, तो श्री अकाल तख्त साहब तो लाएगी जी तनखाह है, जी कुछ समा बर्तना की सेवा करनी है, पाठ सुनना पाठ करना कीर्तन करना कुछ समा प्रसाद कड़ा प्रसाद की जी है देख करवानी है, तो जे इस तरह दियां हैगियां सेवावां असी तनखाह के रूप में लावे होनिया चाहिए ने, ताकि सिख के निम्रता आए, सिख के हिरदे के गुरु पातशाह प्रति प्यार आए, तो की हुई गलती की जी है उन्हें एहसास हो मेरे तो गलती हुई पातशाह तेरे चरणा प्रसाद भेट है, पातशाह तेरे जथियां का माण सम्मान है, पर नाल कुछ सख्त जी सेवा हैगी है सख्त जी है वह भी लगनी चाहिए, जिस तरह महाराजा रणजीत सिंह कोड़े मारे गए क्योंकि मोरा नाची का नाच वेख्या महाराजा रणजीत सिंह तो व्डा तो नहीं सुचा लंघा जिंदी अश्लील लुची वीडियो वायरल हुई है, महाराजा रणजीत सिंह जिंदे राज
कोई भी बंदा दुखी नहीं सीगा। तो इन्हां हुक्मनामे नूं लैके जिहड़ा है चर्चा चल रही है, सिंह साहब ज्ञानी हरप्रीत सिंह पिछले सालों तो जिहड़ा सेवावां निभा रहे ने वह भी चर्चा च रहिंदे ने, क्योंकि उन्होंने कई बार पंथ दीआं जिहड़ीआं दरपेश चुनौतियां उन्होंने हक विच खुल के नितरे है, खालिस्तान के मामले के उत्ते भी खुल के नितरन का दावा किया है। पर सिंह साहब ज्ञानी हरप्रीत सिंह दे इस फैसले दे उत्ते जिदा भाई नारायण सिंह चौड़ा और होर सिख चिंतकां दी जिहड़ी है वो राय यह है कि यह फैसला खासकर सुच्चा लंगा अश्लील वीडियो वाले अकाली लीडर नूं मुड़ तो पंथ शामिल करन दा राह सीधा किया गया तां कि माझे दे विच अकाली दल दी जिहड़ी बादल दी डुबदी बेड़ी है उन्हों बचाया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया तुसीं समां कढ़िया जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह।